हाय दोस्तों, सत्यम इलेक्ट्रॉनिक में दोस्तों फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों देख सकते हैं पॉलीकैब का पंखा है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों लगाते ही शॉर्ट लगता है दोस्तों। मैं आपको लगा कर दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये शॉर्टिंग मतलब है इसमें। तो इसमें पहले चेक कर लेते हैं शॉर्टिंग क्या है। ऐसे शॉर्ट लगता है, लाइन लगाने के बाद ही प्राक प्राक मरता है। तो दोस्तों इसको खोलते हैं और उसके बाद दिखाते हैं आपको कि प्रॉब्लम कहाँ से है। दोस्तों सबसे पहले इसको पलक के खोलेंगे हम और इसको देखेंगे अंदर में इसका तार तो दोनों शॉर्ट तो नहीं गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों, देखिए दोस्तों दोनों तार सटा हुआ है। सटेगा तो शॉर्ट लगेगा ही। तो दोस्तों इसको क्या करते हैं, पहले खोल लेते हैं और उसको फ्रिज से इसको जोड़ देंगे। दोनों तार दोस्तों सटा हुआ है, देखिए। इसको दोस्तों खोल लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, तो ये सटा हुआ है। तो सटेगा तो शॉर्ट लगभग करेगा दोस्तों। तो दोस्तों इसको काट लेते हैं। हमको लगा दोस्तों कि अंदर से दिक्कत होगा, तो इसलिए कोई छोटा सा वीडियो है दोस्तों। इसको भी दोस्तों खोल लेंगे, लगाने में थोड़ा आसान रहेगा। दोस्तों कभी भी पंखा में पलक में लगाते समय शॉर्ट लगे तो सबसे पहले दोस्तों पलक चेक कीजिए। अगर ऐसा पलक हो तो दोस्तों इसको पलक पे ही चेक कर लीजिए। क्या होता है, कभी कभी यहाँ सट जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। खोलने के लिए हम आगे से भी यहाँ से भी दोस्तों खोल सकते थे, मगर यहाँ से नहीं, पहले पलक चेक किया जाता है। खास करके ऐसा पलक रहा है तो दोस्तों उसको हम लगा लेते हैं। उसके बाद दोस्तों को दिखा रहे हैं चलेगा ठीक है, नहीं चलेगा तो फिर आगे से चेक करेंगे दोस्तों। मगर प्रॉब्लम यहीं से होना चाहिए दोस्तों, ताकि दोनों बार सटा हुआ था। तो दोस्तों देख सकते हैं लगा लिए हैं। अब इसको बोर्ड में लगाते हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसको मेन में देख सकते हैं दोस्तों, अभी सीरीज में लगाए हुए थे दोस्तों। ये अभी भी नहीं चल रहा है, देख सकते हैं। तो अब इसको खोलना पड़ेगा, खोल के चेक करेंगे दोस्तों। पहले आगे से खोलेंगे इसको, देखेंगे जाम तो नहीं है। तो देख सकते हैं जाम नहीं है। अब पीछे से खोल लेते हैं इसको। दोस्तों सबसे पहले इसका कंडेंसर दोस्तों बदलेंगे पहले। उसके बाद कॉइल चेक करेंगे दोस्तों। इसमें 4 का लगता है, इसमें भी 4 लिखा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं। 4 में भी ये भी है, देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा होगा 4 MFD। तो पहले कंडेंसर वाले पे देख लेते हैं। उसके बाद दोस्तों कॉइल चेक करेंगे। मोटर को अलग कर देंगे, नहीं लगा। देखिए दोस्तों, देख सकते हैं दोस्तों। बंद हो गया दोस्तों, स्विच से चालू हो गया।
तो दोस्तों हम लोग का काम 10-15 साल से काम दोस्तों करते हैं, तो हम लोग को देखने से भी अनुभव हो जाता है कि इसमें कॉइल गड़बड़ है या नहीं है दोस्तों। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।